पेरेंट्स, मैं पिंकी स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पेरेंट्स हेल्प में। माय डियर पेरेंट्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, राधे राधे। माय डियर मॉम्स, माय डियर पेरेंट्स, जैसे कि मैं हमेशा आपके लिए कोशिश करती हूँ यूज़फुल वीडियो लाने के लिए, तो आज भी जो मैं वीडियो बताने वाली हूँ वो भी काफ़ी यूज़फुल है। कि आप सभी जानते हैं कि सर्दी खांसी जुकाम बच्चों को लगा ही है। बहुत सारे कमेंट बच्चों से रिलेटेड सर्दी खांसी पर ही मेरे पास आ रहे हैं। तो मेरी पूरी कोशिश यही है कि मैं हर वो रेमेडीज़ आपको पहुंचाऊं जिससे कि पर्सनली मुझे काफ़ी फ़ायदा हुआ है। अगर आपके पास उसके बारे में नॉलेज नहीं है तो वो मैं आपको देना चाहती हूँ, ताकि आप भी उसका उपयोग लाभ उठा सकें, उपयोग कर सकें उस चीज़ का, ताकि आपका भी बच्चा हेल्दी बना रहे, उसे सर्दी खांसी जुकाम से आराम मिले अगर उसको हो रखी है, और फ्यूचर में ना हो। इसलिए मैं आपके लिए ये वीडियो लेकर आई हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि केसर कितना अच्छा होता है, जैसे कि हम मिठाइयों में या रेमेडीज़ में या हमारे अपनी हेल्थ के लिए हम उसे यूज़ करते हैं, उसके बहुत सारे औषधीय गुण हैं केसर के। तो अगर आपके घर में आपका छोटा बच्चा है, नवजात बच्चा है या बड़ा बच्चा है या हम बड़े लोग, उसे हर कोई यूज़ कर सकता है अगर उसकी सही जानकारी है। तो आज हम अपनी वीडियो में बात करेंगे, अगर आपका नवजात बच्चा है, उसे सर्दी खांसी लगी हुई है, तो आप केसर को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, तो मैं ये सारी बातें आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे छोटे बच्चे के, नवजात के, कि अगर नवजात को सर्दी खांसी लगी हुई है या उसके चेस्ट में कफ जम गया है जो कि निकल नहीं रहा। देखिए, मैं आपको एक बात पहले ही क्लियर कर देना चाहती हूँ कि कुछ लोग कहते हैं कि मैम आपने उस वीडियो में ये रेमेडी बताई थी, उस वीडियो में ये रेमेडी बताई थी। जी हाँ, मैं सारी रेमेडी आपको बता रही हूँ ताकि जिस भी रेमेडी से आपकी बेबी को फ़ायदा मिल जाए वो बेस्ट है, ठीक है। तो मेरा काम है आपको बताने का, जिस भी रेमेडी से आपके बच्चे को आराम मिल रहा है उससे अच्छा कुछ है हो नहीं सकता। तो मेरा बस एक यही एफर्ट है कि मैं जो मुझे आता है, जो मैंने चीज़ें यूज़ की हुई है, जिसके बारे में मुझे अच्छे से नॉलेज है, वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। और आपको करना है या नहीं करना ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो हालांकि मैं इस चीज़ के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना रखी है मैंने, लेकिन केसर के बारे में मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि इससे भी अगर बच्चा सर्दी खांसी से परेशान है, कफ से परेशान है, तो ये भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है आपके बेबी के लिए। तो मैं बात कर रही थी कि छोटा बच्चा है या फिर बड़ा बच्चा है, अगर उसके चेस्ट में कफ जम गया है और वो निकल नहीं रहा, आपने काफ़ी मेडिसिन करा ली, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि हमने काफ़ी दवाई करा ली, बच्चा कभी कभी दवाई पीता नहीं है, उसके शरीर में लगती नहीं है, या वॉमिट कर देता है, या उसे लूज मोशन हो जाते हैं। तो इस सिचुएशन में दवाई उसे नहीं लग पाती है। तो नवजात पर आप केसर किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं जिससे कि उसकी सर्दी खांसी कम हो जाए, उसके लिए मैं आपको बताऊँगी कि अगर उसके चेस्ट में कफ जमा हुआ है बहुत ज़्यादा, वो निकल नहीं रहा है, तो आप केसर, ध्यान से सुनना, केसर, लौंग और जायफल, तीनों चीज़ लेनी है। केसर, जायफल और लौंग। लौंग आपको कितनी लेनी है? 2 या फिर 3 लेनी है। जायफल आपको आधे से कम घिसना है। सेम ऐसे ही आपको जो केसर है, 3-4 कलियां आपको केसर की लेनी है। मैं कोशिश करूँगी इसको बनाकर भी आपको दिखाऊंगी, लेकिन अभी मैं आपको सिर्फ वर्बली बता दे रही हूँ जिससे कि आप उसको समझ सकें। या फिर अगर आप चाहते हैं कि मैं बनाकर दिखाऊँ तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। 2 लौंग, केसर, केसर की 2-3 कलियां और जायफल, उसको अच्छे से आप किसी भी ऐसे सरफेस पर घिस लें कि वो उसका एकदम पेस्ट सा बन जाए, अच्छे से पेस्ट बन जाए, ठीक है। और घिसना किस में है? आप देसी घी ले सकती हैं, या तो देसी घी में घिस लें, या फिर आप अपने जो माँ का दूध होता है उसमें उसको घिस लें अच्छे से। जब वो अच्छा सा पेस्ट बन जाएगा, उस पेस्ट को आप बच्चे की छाती पर अच्छे से लगा दें, और आप कम से कम 3-4 दिन करें ऐसा, जिससे कि उसका जो जितना भी कफ जम गया है, आप सभी जानते हैं जायफल गर्म होता है, लौंग गर्म होती है और केसर भी गर्म होता है, तो उस गर्माहट से बच्चे की जो छाती में जो कफ जमा हुआ है वो आराम से पोटी के रास्ते से वो निकल जाएगा, ठीक है। और जो सकड़ सकड़ की आवाज़ आ रही है वो कम हो जाएगी, और जो उसके नाक से जो पानी निकल रहा है या म्यूकस जमा हुआ है वो भी उसके निकल जाएगा। तो आपको वो चेस्ट पे लगाना है, बैक पे लगा देना है, उसकी नोच पे हल्का हल्का सा आप लगा दें, और जो उसके पैर के तलवे वहाँ पर भी अच्छे से रबिंग कर दें, जिससे कि गर्माहट से सारा जो कफ जमा हुआ बच्चे का वो निकल जाएगा, ठीक है। कितना अमाउंट में लेना है, कितने दिन लगाना है, वो मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी। तो इस तरीके से आप केसर से बच्चे की सर्दी से बच्चे को आराम दिला सकते हो।
खिलाना कैसे है केसर को, जैसे बच्चे के लिए आप बॉटल वाला दूध दे रहे हैं, दूध बॉईल कर रहे हैं, तो उसमें बहुत छोटा बच्चा है तो एक या फिर दो जो उसके दाने दाने रेशे रेशे होते हैं वो आपको एक या फिर दो लेना, उसको दूध में अच्छे से बॉईल कर लें। और वो दूध आप अगर उसे पूरा दिन नहीं दे सकते तो एक बार ज़रूर दे दें, या तो सोते समय या फिर दोपहर में या फिर सुबह। नवजात के लिए बता रही हूँ, जो छोटा बच्चा है बिल्कुल, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है, ध्यान रखिए। ज़्यादा क्वांटिटी ये नुकसान भी कर सकती है, इसलिए बहुत ध्यान से इसको आपको लिखना है। एक कली या फिर दो कली दूध में अच्छे से खौला लें, या तो रात में पिला दें या फिर दिन में या फिर सुबह। ठीक। अब और क्या है, जैसे आपको एक परेशानी रहती है कि बच्चा रात में सोता नहीं है, बहुत ज़्यादा जागता है, तो अगर आप उसे केसर वाला दूध पिला रहे हो तो उससे बहुत अच्छी नींद आती है। जो अनिद्रा की परेशानी रहती है, बच्चा सोता नहीं है, रोता ही रहता है, तो अगर आप उसे केसर वाला दूध पिलाओगे तो ये अच्छे से उसको सुलाने में मदद करेगा बच्चे को। ठीक है। साथ ही जो केसर आप डेली दे रहे हैं उससे बच्चे की इम्यूनिटी पावर काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है, बच्चा मेंटली और फिजिकली दोनों तरह से स्ट्रॉन्ग रहता है। अगर उसकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होगी तो वो बार बार बीमार नहीं पड़ेगा। तो आप केसर वाला दूध बच्चे को डेली पिलाएं। ठीक है। बड़ा बच्चा है, जैसे 6 महीने से ओवर है, तो आप 2 या 3 कलियाँ डाल सकते हैं। छोटा है तो सिर्फ 1 या 2। ठीक है। ज़्यादा आपको नहीं लेना है, थोड़ा थोड़ा लेना है और उसको अच्छे से बॉयल करके पिलाना, ताकि जो केसर का सारा तत्व है वो उसमें दूध में आ जाए। साथ आपने देखा होगा कि बच्चे बुखार आ जाता है, फ़ीवर बढ़ जाता है बच्चे को, सर्दियाँ हैं, हर तरीके की प्रॉब्लम है, खांसी जुकाम के साथ बच्चे को फ़ीवर भी, हरारत हो जाती है। तो केसर वाला अगर आप दूध पिलाओगे तो उनको बुखार का कोई भी इशू नहीं रहेगा, क्योंकि केसर में क्रोसिन नाम का तत्व होता है जो कि बच्चों को बुखार से लड़ने में फ़ाइट करता है और आने वाले टाइम में बच्चों को बुखार नहीं होने देता है, अगर बच्चा डेली केसर वाला दूध पी रहा है। कुछ बच्चों में आइज़ की प्रॉब्लम रहती है कि बहुत छोटे से ही उम्र में बच्चों को जो आईसाइट वीक होने लगती है, तो केसर वाले दूध से बच्चों की जो आँखों की जो रोशनी है वो भी शार्प बनी रहती है। तो आप केसर वाला दूध बच्चे को डेली पिलाएं, जिससे कि आँखों की जो रोशनी है वो तेज़ बनी रहे। ठीक है। इसके साथ बच्चे का जो माइंड है वो भी काफ़ी शार्प होता है। अगर आप केसर का लेप चंदन के साथ घिसकर केसर का लेप चंदन के साथ घिसकर बच्चे के माथे पे लगाते हैं तो सर दर्द भी कम हो जाता है और प्लस दिमाग को शांति मिलती है और जो माइंड हमारा शार्प बनता है। बच्चों की जो बहुत जल्दी बच्चे भूलने लगते हैं या बड़े भूलने लगते हैं, तो जो चंदन और केसर का लेप अगर आप माथे पर लगाएंगे तो जो आपका मस्तिष्क है वो शांत रहेगा, सर दर्द दूर रहेगा और साथ ही साथ जो आपकी मेमोरी है वो शार्प होगी, जो हमारी रिकॉल पावर है वो अच्छे से काम करेगी। तो इन सारी चीज़ों में जो केसर है काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। माय डियर मॉम्स, ये सारे केसर की जो गुण हैं मैंने बताए हैं आपको। अगर आपका बच्चा घर में है तो आप उसको केसर वाला दूध पिलाएं, और किस तरीके से इसका पेस्ट बनाना है, बाम बनानी है, वो भी मैंने आपको बता दी। अगर कफ़ की प्रॉब्लम है और बार बार पसलियाँ बच्चे की चल रही हैं, दुख रही हैं, दर्द हो रहा है पसलियों में, तो इस तरीके से आप केसर वाला लेप बच्चे की छाती पर लगाएं तो बहुत आराम मिलेगा। उम्मीद करती हूँ ये मेरी छोटी सी जानकारी आपके लिए यूज़फुल होगी। आप करके देखिए, आपको अगर बच्चे को प्रॉब्लम है, कफ नहीं निकल रहा है या पसलियाँ उसकी दुखती हैं, दर्द करती हैं दबाने पर, तो आप ये बिल्कुल ट्राई करें। उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी जानकारी आपके लिए यूज़फुल होगी। तो इसी तरह से मैं आपके लिए वीडियो लाती रहूँगी और आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करते रहिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि जो और मॉम या पेरेंट्स हैं उनको हेल्प मिल सके। और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन पर ज़रूर आप प्रेस करिएगा, लाइक ज़रूर। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।